हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। तो आज आप लोग को एक ट्रिक बता रही हूँ, आप ये ट्रिक को ज़रूर अपनाइएगा। अगर आपको खांसी हो रही है तो अगर घर में दवाई नहीं है, बहुत ज़्यादा भी खांसी हो रही है ना, तो आप ये ट्रिक ज़रूर अपनाइएगा। आप 1 कप पानी लीजिएगा और इसके बाद उसमें आधा चम्मच हल्दी दीजिएगा, थोड़ा सा नमक डाल के उसको मिला करके पी लीजिएगा। अगर ऊपर से पानी पीना है तो गर्म पानी ले करके आप पी सकते हैं और आपको देखिएगा 2 मिनट में खांसी दूर हो जाएगी। ये ट्रिक बहुत अच्छा है, आप लोग ज़रूर अपनाइएगा दोस्तों ये ट्रिक को।